ಸೊ ಗೈಸ್ ಇಂತಜಾರ್ ಹುआ ख़त्म यहाँ पे खड़ी ಕನ್ನಡದಲ್ಲೂ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಕಮೆಂಟ್ಸ್ ಮಾಡ್ತೀರಾ ಸ್ವಲ್ಪ. हे गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय अदर ब्लॉग गाइस. तो आज का ब्लॉग बहुत अच्छा जाने वाला है बिकॉज आज हम दुलारी को भी व्यू करने वाले हैं और ये प्लान बहुत दिन से चल रहा है और ये प्लान सक्सेस करने के लिए मुझे 23 डेज़ लग गए. और एक बात पहले, आप लोगों ने लास्ट दो वीडियो में मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यार दिया है. 1.1 के एक वीडियो गया है, 1.5 के एक वीडियो गया है. तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है जो मेरा व्यूज़ कितना गया है. और गाइस सिर्फ वीडियो मत देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और फॉलो भी कीजिए. और हमारा दुलारी को आज व्यू करेंगे. और लास्ट फ्राइडे मैंने पूरा वीडियो बनाया था. जस्ट क्या हो गया पता है, वीडियो मैंने बनाया, एडिट किया वगैरह पूरा हो गया था, सिर्फ मुझे वो अपलोड करना था. उसमें ही उतने के अंदर मुझे अपडेट दिखा दिया गया वो वाला ऐप में. तो मैंने अपडेट करने के लिए सिर्फ अपडेट क्लिक किया तो पूरा जो भी था वीडियो वगैरह पूरा ख़त्म हो गया था. इस वजह से मैं वीडियो नहीं डाल पाया. तो ठीक है, तो आज हमारा जुम्मा है, जुम्मा का नमाज़ वगैरह पढ़ लेते हैं, इमोदा और मिराज से मिल लेते हैं. मिलने के बाद वीडियो ब्लॉग बनाना चलते हैं. फिर दोनों गाड़ियों को बाहर निकाल के आप लोगों को तीनों गाड़ियों का, आज 2 नहीं 3 गाड़ी है हमारे पास, तीनों गाड़ियों का व्यू करते हैं और आपको परफेक्टली दिखा देते हैं कि मेरी गाड़ियाँ क्या चीज़ है, नहीं है, कैसे नहीं है. तो गाइस प्लीज़ आप लोगों का प्यार बहुत ज़रूरी है, इस चीज़ में सपोर्ट करते रहो. चलो मिलते हैं नमाज के बाद. सो गाइस इंतज़ार हुआ ख़त्म. यहाँ पे खड़ी है हमारी 135, यहाँ पे खड़ी है हमारी जेड जो बाहर से आई हुई थी. तो आप लोगों को बहुत बेसब्री से इंतज़ार था एक गाड़ी का जो थी मेरी दुलारी. और मैंने बहुत बार वीडियोस बनाए बट उतना सक्सेस नहीं हुआ, तो आज टोटली बना रहे हैं. वो साउंड को थोड़ा इग्नोर करो, कुछ हो गया था. तो ये हमारी दुलारी रेडी है यहाँ पे. जो आप लोगों को पहले इन दोनों की खासियत बता देते हैं, फिर इस पर आते हैं. और इसको दिखाने के लिए मेनली मुझे धूप चाहिए, बट अभी धूप है नहीं और बारिश का मौसम भी होने वाला है. तो जल्दी ब्लॉग ख़त्म करते हैं और आपको अपना दुलारी दिखा देते हैं. तो पहले हमारी जेड है. जेड तो हमारी 4 स्पीड है, देख सकते हो, पूरा कंप्लीट ओरिजिनल है. थोड़ा भी एक्स्ट्रा फिटिंग भी नहीं, कुछ भी नहीं. एक्स्ट्रा फिटिंग एक ही है, ये सामने का डिक्स. वो ज़माने में हमारा डिक्स नहीं हुआ करता था, ये डिक्स एक एक्स्ट्रा है ग्लैडिएटर का. वो छोड़ने से पूरा गाड़ी स्टॉक है, कोई एक छोटा काम भी नहीं है. गाड़ी अगर मतलब स्टार्ट करें ना तो अलग ही साउंड रहता है, जो सुकून. और इसको अगर हम पेट्रोल 300 का डलाए तो 4 दिन चलता है, उतना अच्छा माइलेज है. बट हमारी दुलारी 200 में, हाँ 200 रुपये चाहिए एक दिन का दुलारी के. वो भी सेम एज इट इज़ बहुत स्टॉक है. कंडीशन तो टोटली बहुत अच्छा है, उसका भी कोई बात नहीं कर सकते हैं, उसका भी माइलेज बहुत अच्छा है. और ये 135 है, RX 135, ये भी उधर से मंगाया हुआ था. और गाड़ी और एक मिसिंग है जो भैया के पास है, वो भैया के दुकान पे ही खड़ी है. तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करेंगे कवर करने के लिए पूरे गाड़ी. तो अभी आते हैं हमारी दुलारी के पास. तो दुलारी तो गाइस ये रही हमारी दुलारी, देख सकते हैं. तो ये दुलारी का कलर जो हमने चूज़ किया हुआ था तो ऐसी दिखती है. और स्टिकरिंग खुद का आइडिया है. सबसे ज़्यादा पसंद जो मुझे आया था ये नाम में इसके ऊपर. नाम का रीज़न अगर कोई पूछेंगे तो इंशाल्लाह वो भी मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा. और क्रोमियम वगैरह पूरा हो चुका है. तो गाइस एक बार गाड़ी आप एक बार लुकआउट करते रहो, तब तक हम रेडी कर लेते हैं. Never get the
लोगों ने देख लिया, ये था हमारी दुलारी। और गाइस सॉरी फॉर दिस, इग्नोर कीजिए पीछे का जो बैकग्राउंड है। और कुछ लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं कन्नड़दल ಮಾಡಿ, ನಾನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತೀನಿ, ಬಟ್ ಇವಾಗಿಲ್ಲ, ದಿಸ್ ಈಸ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಅಪ್, ಅದಕ್ಕೆ ನಾನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಕನ್ನಡದಲ್ಲೂ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಆ್ಯಂಡ್ कमेंट्स ಮಾಡ್ತೀರಾ, ಸ್ವಲ್ಪ ಯೋಚನೆ ಮಾಡಿ जो भी कमेंट कर रहे हैं थोड़ा सोच के कीजिए, बिकॉज अनवांटेड कमेंट्स मुझे नहीं चाहिए. और रही बात हमारी दुलारी पे आते हैं, तो दुलारी का स्टिकरिंग जो है हमारी खुद की चॉइस है, नाम मैंने खुद लिखवाया हुआ है. और ये सब जो भी है क्रोमियम है. और ये गाड़ी एक आके 100 है, 100 से 135 कन्वर्ट, 135 से फिर 5 स्पीड को कन्वर्ट किया गया है. तो ये टोटली पोर्टेड है और इसका माइलेज बहुत कम है और भागती बहुत ज़्यादा है. इसके ऊपर भी हम एक ब्लॉग बनाएंगे और इसका आवाज़ सुनने से आपको अंदाज़ा हो जाएगा. आपको एक बार स्टॉक की आवाज़ सुनवा देते हैं, उसके बाद इस पर आएंगे. ये आवाज़ बहुत ही ज़्यादा है और इसका क्राउड भी बहुत सही है. कहीं पे लेके जाके खड़ा हो तो 10 लोग आके घेरते हैं, वैसा गाड़ी है. तो गाइस चलो एक बार आवाज़ के ऊपर चलते हैं. तो गाइस चलो ये गाड़ी का स्टॉक आवाज़ सुनवा देता हूँ, बट इसका की नहीं मिला है मुझे, इस वजह से मैं नहीं सुना पाऊँगा, सॉरी फॉर दैट. बट ये गाड़ी का और ये गाड़ी का सेम ही होगा ऑलमोस्ट. तो इसका साउंड चेक कर लेते हैं. बहुत ज़्यादा साउंड ज़्यादा मोटा सही है. गाइस ये थी हमारी जेड की साउंड. और सेम साउंड सिमिलर उसका भी होता है 135 का, बट थोड़ा बहुत अप एंड डाउन होता है, ज़्यादा नहीं. और आप एक बार चेक कर सकते हैं ये गाड़ी का जो शाइनिंग है, हर एक चीज़ है टोटली ऑल्टर्ड गाड़ी है. सामने का स्पोक्स पूरा क्रोम है, ये सामने का मेड इन जापान मीटर जेड का ऑलमोस्ट पूरा, इंडिकेटर भी जेड का, सामने का जो मार्क्स है वो भी जेड का. तो इतना है हमारी गाड़ी. अब ये गाड़ी का साउंड चेक करते हैं. और धूप पड़ने से कलर ही अलग ही रिएक्शन होता है इसका चेंज होने का, तो चेक कर लेते हैं. और ये तो 2 किक में शायद स्टार्ट हो जाएगी. लास्ट टाइम 6 मारा था तो बकायदा. साउंड था हमारे घर के आसों बाजू, सबसे ओवर साउंड है ये. साउंड भी बहुत ज़्यादा था, बट इट्स ओके, चलता है. और पोर्टेड भी है तो इंजन टोटली इसका पोर्टेड है, और कन्वर्ट भी है तो साउंड थोड़ा ज़्यादा है, और इसका नॉर्मल है. तो गाइस ये थे हमारे 3 गाड़ी, और सब भी अपने बाइक्स दिखा रहे हैं, कार दिखा रहे हैं. तो हमारे पास ये एक है, ये एक है, वो एक है, और वहाँ पे एक भी कार खड़ी है. और बहुत है वो दिखाने के लिए टाइम लगेगा, बट सब गाड़ी लेके आके यहाँ पे खड़ा करने से शायद हो जाएगा, जगह भी कम पड़ सकती है. तो चलो गाइस देखते हैं आगे का क्या होता है. सो गाइस आप लोगों ने वीडियो देख लिया है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए मुझे कि आपको वीडियो कैसे लगा, नहीं लगा, कहीं पे मेरी मिस्टेक हो रही है, नहीं हो रही है, आपको कैसे टाइप का ब्लॉग चाहिए वो भी आप नीचे कमेंट कर सकते हैं. और हमारा नेक्स्ट ब्लॉग इंशाल्लाह हम बनाएंगे RX के ऊपर कि RX पे पिकअप कैसा है, नहीं है. टॉप स्पीड वगैरह चेक नहीं करेंगे, जस्ट पिकअप चेक करेंगे कैसा है, नहीं है. और ये ब्लॉग मैं जल्दी बनाने वाला हूँ इंशाल्लाह. और देखते हैं क्या कुछ कंटेंट मिलते हैं उसके ऊपर बनाएंगे. ओके गाइस, तो आज का ब्लॉग इतना ही था. तो मिलते हैं अगली ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर ऑफ़ योर हेल्थ, ड्राइव सेफली, एंड मिलते हैं अगले ब्लॉग में. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.